ऐसे फल और सब्जियां जो खुद बताते हैं कि मैं किस चीज़ के लिए फ़ायदेमंद हूँ। नंबर 1 मशरूम। इसे काटने पर ये अंदर से हमारे कान जैसा लगता है। और हैरानी की बात तो ये है कि मशरूम खाने से हमारे कान हेल्दी रहते हैं। नंबर 2 अंगूर। अंगूर के गुच्छे हमारे फेफड़े में मौजूद एल्वियोली की तरह दिखते हैं और ये फेफड़ों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। नंबर 3 अखरोट का डिज़ाइन सेम टू सेम हमारे दिमाग के जैसा होता है और अखरोट हमारे दिमाग के लिए सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद चीज़ है। नंबर 4 अगर आप गाजर की पूंछ वाले गोल हिस्से को देखते हो तो वो हमारी आँख के जैसा लगता है और गाजर खाने से आँख की रोशनी तेज़ होती है।